यहाँ पे एक इंडियन फ्रेंड मिली है और उससे थोड़ा हेलो हाय करते हैं। हेलो, हाउ आर यू, व्हाट्स योर नेम? अक्षरा। हाय गाइस, वेलकम टू माय चैनल। और काफ़ी दिनों बाद मैं कोई वीडियो बना रही हूँ कि आई वाज सो बिजी विद माय स्टफ एंड मूव टू अनदर प्लेस आल्सो। एनीहाउ, आई एम गोइंग टू विजिट शारजाह क्लासिक कार म्यूजियम। सो देखते हैं कि उस म्यूजियम में क्या है, कौन सी कार्स हैं, whatever. तो let's go there and देखते हैं कि वहाँ क्या है। यल्ला, we are finally here. ये वाली बिल्डिंग नहीं है, that building, but I need to see a parking for me. Guys, इतनी धूप है, इतनी गर्मी है बाहर कि oh my god. Anyways, अंदर म्यूजियम में तो एसी होगा। Okay guys, तो ये है outside of म्यूजियम और अब इसके अंदर जाके देखते हैं। या I have to take a ticket. ये क्या है? दिस इज आई थिंक a truck, a cafe type truck, but it's amazing, really nice. बहुत ही beautiful cars हैं, classic cars हैं, and I'm loving all of them, really. मैं उस portion से अभी आई हूँ. I came from right and then I showed you all these cars. अभी हमने ट्रक देखा है. Rather than going there, I will go like this. It's a very small museum basically, but बहुत amazing है. And जिनको कार का पैशन हो और कार्स अच्छी लगती हों, डिफरेंट मॉडल्स देखने को मिले अगर, तो वो love to come here. Those people will love to come here. ओल्ड मॉडल की कार है, मर्सिडीज आई गेस. यस, मर्सिडीज. These all are Mercedes. It's model number 1979 Mercedes-Benz 287. बहुत ही प्यारी हैं, अमेजिंग. ये जितनी प्यारी हैं ये उतना ही पेट्रोल खाती हैं. और लेकिन एक टशन है आपका इसमें बैठने का. दो दे आर वेरी ओल्ड, वेरी ओल्ड. सी 1969, वेरी ओल्ड. बट आप मॉडल देखें, ईयर देखें और इनकी मेंटेनेंस देखें, विच इज़ मेंटेन्ड बाय द गवर्नमेंट. I guess these all are original cars. ये कौन सी कार्स हैं? श्वेता कार, द पुलिस कार. Oh my god, very classic, very unique. Nowadays अभी तो हमें ऐसी कार्स देखने को मिलती भी नहीं है. I guess in लॉस एंजलिस, अमेरिका में कुछ इस किस्म की कार्स हैं, बट ये बहुत ही अमेजिंग है. Looks very old. और इसका मॉडल देखते हैं, कौन सी ईयर की है. लेट्स गो. यहाँ का टिकट 10 dirham मैंने बाय किया है, वेरी चीप, तो यू कैन कम एंड एंजॉय. अच्छा, ये भी मर्सिडीज़ है, जर्मनी 1976. तो ये जो कार हम देख रहे हैं, श्वेता की पुलिस कार, द कॉप कार,
ये 1976 की है. एंड दिस एम्बुलेंस 1985. The first ambulance was operating at the Sharjah. Oh, फर्स्ट एम्बुलेंस है शारजा एयरपोर्ट पे जिन्होंने ऑपरेट किया था. ओके, गुड. नॉलेज इज़ गुड बट लेस नॉलेज इज़ वेरी बैड. तो हम ट्राई करते हैं कि हर चीज़ यहाँ पे कवर करें अच्छे से. ओके, तो अब मर्सिडीज़ ही चल रही हैं यहाँ पे. यार ये बहुत अच्छी है. check the color is very beautiful. Oh my god, the red color. These colors are very eye catching. एकदम से आप देखो तो बस amazing. This one is Benz 1965. हम तो पैदा भी नहीं हुए थे, हमारे दादा दादी पैदा हुए हो शायद. ओके, 1939 और मेरे ख्याल से beautiful color. See, sky blue and that metallic green, very nice. The lighting is very nice and the colors are very nice. The lightings are enhancing the colors. अच्छी सी इन्होंने लाइटिंग करी है यहाँ पर ताकि कार्स अगर आप आ रहे हैं देखने इतनी दूर से कोई चीज़ तो अच्छा लगे आपको, आई कैचिंग हो. एंड दैट्स जीप. ओके, वेरी ओल्ड जीप. इसके बारे में नहीं लिखा इन्होंने कुछ. ओके, ये लिखा हुआ है जीप यूनाइटेड स्टेट्स. ओके, तो यूनाइटेड स्टेट्स की है और 1987 की है. नाइस बट नॉट टू मच. ओके, हमने ये सारी कवर कर ली हैं. वो मर्सिडीज़ के मॉडल्स देख लिए हैं, वो वाले मॉडल्स फर्स्टली दिखाए थे, ये नहीं देखी. तो लेट्स गो एंड सी दिस. ओके, तो ये जो है वो आई थिंक आज भी इंग्लैंड में इस किस्म की कार्स अवेलेबल हैं और चल रही हैं. ये कौन है, आई डोंट नो. ऑलराइट, फोर्ड मॉडल T4 डोर सीडन USA 1926. ओह गॉड, आई थिंक जब नाना और दादी भी नहीं होंगे ये तब की है. ओके, वेरी नाइस. बट इसका एक अपना ही एक लुक है. एंड यू नो, अगर ये अभी भी अवेलेबल होती फॉर ख़रीदने के लिए टू बाय एंड पेट्रोल चीप होता तो आई वुड लव टू बाय दिस. बट check the model, check the exterior. Oh my god, it's look like very terrific. बहुत ही डरावनी सा है. मतलब बस किसी के सामने आ जाए तो बस हट जाओ, जल्दी से हट जाओ. ओके, सो दिस इज़ अ बाइक. ठीक है, बस 1941 की है. इंडियन स्काउट मोटरसाइकिल, इंडियन बाइक है. ओके, कैन यू सी द सीट इज ऑफ वुडन मेड. और ये क्या है, क्लासिक शारजा. ओके, तो ये वो जो मुन्ना भाई MBBS जिन लोगों ने देखी है मूवी, आई थिंक ये उस टाइप की है कि बाइक है और उसके साथ बैठने की सीट है. आई गेस ये वही है. अगर ये वो नहीं है या वो है तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा. अगर ये मुन्ना भाई MBBS वाली मूवी की बाइक है तो उस जैसी. ऑलराइट, सो अनदर ब्लैक ब्यूटी वी हैव, UK की है और 1934 का मॉडल है. यार कितनी अच्छी अमेजिंग कार्स थी पहले, कितनी क्लासिक, कितनी यू नो ड्रामेटिक और स्टाइलिश के बंदा देखे तो बस देखता ही रह जाए. ओके, सो देयर इज़ अ स्टैचू ऑल्सो. किस चीज़ का स्टैचू, आई डोंट नो. आई थिंक इसके विंग्स हैं, ये ड्रैक्युला है, कौन है. ओह माय गॉड, लेट्स मूव ऑन. आई डोंट वांट टू टॉक अबाउट ड्रैक्युलास एंड ज़ॉम्बीज़. Already the Hollywood people are making so many zombies movies. उन मूवीज़ में भी ये इस्तेमाल होती हैं. आज तक Hollywood people are using these kind of cars in their movies. Alright, I have covered this portion and that portion. Now I have to move there. Yalla. Okay, so what do we have here? So let's go there. Guys, जितना मज़ा वीडियो बनाने में आ रहा है
उससे ज़्यादा मज़ा मुझे पर्सनली देखने में आया, बिकॉज़ आई लव कार्स, डिफरेंट टाइप ऑफ कार्स, डिफरेंट मॉडल्स, एंड स्पेशली ये ओल्ड मॉडल्स हैं जो आपको देखने को नहीं मिलते हैं, तो इट्स रियली अमेजिंग। इसमें ग्रीन कलर है, इसमें दे हैव अ ब्लैक कलर एंड दे हैव दिस बेज कलर, 1951 and from USA. This is something again लॉस एंजलिस में आज तक हम मूवीज़ में देखते हैं। इस टाइप की कुछ कार्स होती हैं जिनमें जंपर्स भी लगे हुए होते हैं और वो मूव करती हैं वाइल they play songs. This is again very dramatic, stylish and very iconic. अजीब सी कुछ स्टाइलिश, but it's nice. दिस was अगेन, ये मुझे यूएसए की लगी, ये लॉस एंजलिस टाइप की, वहाँ पे इसके पीछे वो कैरियर भी है, इफ़ यू कैन सी दिस इज़ फ्रॉम यूएसए। आई टोल्ड यू, यूएसए में इस किस्म की गाड़ियाँ होती हैं। यूके का भी आपने टच देख लिया कि यूके में जो है वो जीप टाइप की होगी जिसमें अभी भी आई गेस वहाँ पे चलती हैं ऐसी गाड़ियाँ। ओके, सो द कलर इज़ वेरी नाइस एंड इसका मिरर चेक करें आप, दिस मिरर ऑल्सो ब्लू कलर, सो ब्लू, ऑल द थिंग्स ब्लू। ये कौन सी है, USA, आई डोंट नो, चैम्पियन समथिंग। मुझे वो ये देखते देखते द कार्स मूवी, इफ़ यू हैव सीन और नॉट, द कार्टून कार्स मूवी, उसमें भी डाटसन होती है और वो जो उसका कोच होता है कार्स का, जो मेन कैरेक्टर है उसका, तो दिस रिमाइंड्स मी दैट कार जो रेसिंग में उसको सिखाते हैं एंड वो बेचारा, ओह माय गॉड व्हाट इज़ दिस, ज़ोंबी कार। एक्चुअली मैं बहुत सारी ज़ोंबीज़ मूवी देख रही हूँ आजकल, और ये सब देखने के बाद मुझे बस एक ही चीज़ याद आ रही है, चेक द टीथ। I think these are the car's teeth, looks like, I don't know, speedometer or what, I don't know, but it's very nice. Again, this car, this is from USA and this one is from where, USA again. Okay, ये cars USA की हैं, इसमें white भी है और इसमें yellow color भी है। और अगर हम ये देखें, ये आ गई हैं जी मिनी कार्स, आई गेस मिनी कार्स हैं जिनके ऊपर का छत नहीं होती है, और ये हैं फेरारी MG Midget, आई डोंट नो हाउ टू प्रोनाउंस इट, बट दीज आर वेरी ब्यूटीफुल कार्स। इनको हम करीब से दिखाते हैं आपको। वैसे दिस इज़ माई ड्रीम कार, बाय द वे, मैं आप लोगों को बताती चलूँ कि ये लेना भी वन ऑफ द ड्रीम, ऐसी कार हो, बहुत अच्छा सा मौसम हो। एनी हाउ यू कैन नॉट बाय दिस कार इन UAE बिकॉज ऑफ द वेदर। जब सन हो, धूप हो बहुत ज़्यादा, तो यू कैन नॉट ड्राइव दिस। आप 2 मिनट में डार्क हो जाओगे ब्राउन से, और डार्क ब्राउन हो जाओगे। एनी हाउ दीज आर वेरी ब्यूटीफुल कार्स। They told me not to touch the car, but these people are touching the car. Anyhow, maybe they are authorities. What is this? Chevrolet. ये वाला कलर मैंने अभी तक किसी कार का नहीं देखा। This navy blue color with a little bit shine. ये कलर for the first time मैं देख रही हूँ कार में। Otherwise और colors I have seen in different models, but that color is unique
गाइस आप लोगों को मज़ा आ रहा है मेरी वीडियो देखने में, बिकॉज आई एम लविंग इट। और बहुत सारे मॉडल्स हैं, हर चीज़ देखने में बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है। और आई थिंक आई हैव कवर्ड ऑल द थिंग्स। नो नो नो, आई डिडंट कवर। अब मैं उल्टी जा रही हूँ। आई हैव टू गो देयर। कम विद मी। ये देखिए अनदर सुपर मॉडल। वैसे ये कार्स इतनी ओल्ड लुकिंग भी नहीं है। हम ये अभी भी अगर बाय करके इसको चलाना चाहें तो वी कैन डू इट। व्हाट डू यू से गाइस? क्या इतनी ओल्ड फैशन है ये कि वी कैन नॉट ड्राइव देम? आई डोंट थिंक सो। व्हाट इज़ दिस? क्या ये भी कोई चलाता होगा? मुझे कमेंट में बताइएगा। व्हाट इज़ दिस? आई डोंट नो। वो जीप वाला पोर्शन तो रह गया। ओह यस, आई लव जीप्स। फ्रॉम वेयर हैव टू गो? यहाँ से चलते हूँ। दिस जीप्स, आई लव जीप्स बाय द वे। अनदर ड्रीम के वन डे आई विल बाय जीप इंशाल्लाह। ये शुरता कार है, गवर्नमेंट सेवा कार है। ओके 1983। ओके और ये वाली जो है वो ठीक है, बस नॉट सो मच ब्यूटीफुल। ये कलर इज़ वेरी नाइस। लैंड रोवर कलर इज़ ब्यूटीफुल and this one is also fine. I'm loving that chota car. Okay, so let's go there and see the Mercedes. एक Mercedes दिखाती हूँ आप लोगों को, बहुत लंबी वाली। I don't know, Mercedes ही कहते हैं। आओ देखते हैं। ओके यहाँ पे कुछ इंडियन पीपल भी आए हैं। Okay, so oh Foxy, I used to have a Foxy. I mean, we used to have a Foxy in our homeland, not here in UAE. Nice cars. Different kind of Foxys, I guess. This one is also Foxy, I guess. I don't know. We'll see in front and then we'll see. ये देखिए, ये ओल्ड, ये सच में ओल्ड लग रही है। अभी मैं इसको I don't want to buy this. अगर आप लोग मुझसे पूछें तो I really don't want to buy this because this is very very big, wide है, width बहुत है और looks very old. मज़ा नहीं आ रहा, कोई शाइन नहीं है। हाँ, this one is really nice, good looking and looks not very old, but let's see. 1969. Okay, जब दादी पैदा हुई होंगी शायद। Okay, so all right. They are telling them Range Rover. ओके तो ये गाड़ियाँ तो हम देखते ही रहेंगे। आइए हम यहाँ कुछ अलग सा देखते हैं। दिस ट्रक, ओ माय गॉड, जम्बू ट्रक। आई गेस ये आर्मी वगैरह के लिए यूज़ होते हैं। नहीं, इट्स अ ट्रॉलर। बैडफोर्ड ट्रक, UK 1969. ओके एंड दिस वन इज़ बैडफोर्ड अगेन, UK. ओके ये गवर्नमेंट के लिए यूज़ होती हैं, यहाँ पर होती थी। नाउ दे आर यूजिंग अनदर न्यू काइंड ऑफ न्यू मॉडल ट्रक। ओके सो मेरे पीछे आप लोग देख रहे हैं एक बहुत ही अमेजिंग कार। ये जो है वो क्या है, आइए देखते हैं ये क्या है। दिस इज़ शेवलेट और 1962 USC की कार है। बहुत ही कुछ अजीब सी है, कुछ मोटी सी है। आई डोंट लाइक इट।
ये आई गेस बस है, वो जो हमारे पाकिस्तान में कहते हैं उसको मज़दा, हाईएस्ट आई गेस। सो ये वो है। और ओके, अनदर ब्यूटीफुल, द कलर इज़ वेरी नाइस। एम्बुलेंस, ओ माय गॉड, एम्बुलेंस 1958 और यूएसए की है और ये बहुत लंबी है, ऑलमोस्ट ट्रक की तरह है। ये गाड़ियाँ बहुत लंबी हैं, इफ़ यू कैन सी प्रॉपरली। और इस गाड़ी में कैन यू सी दिस गोल गोल, ये आई गेस ये वो हैं फायरिंग के लिए हैं। व्हाट इज यस, डॉज फायर ट्रक्स यूएसए एंड 1937। This color is very, बहुत ही शार्प कलर है। I don't like cars with a sharp colors, like आँखों पे जो लगे। हाँ, अगर आप फंकी फैंसी टाइप की कुछ एंजॉयमेंट के लिए कहीं जा रहे हैं तो फिर that's good enough। यहाँ पे एक इंडियन फ्रेंड मिली है और उससे थोड़ा हेलो हाय करते हैं। हेलो, हाउ आर यू, व्हाट्स योर नेम? Akshara. अक्षरा, हाउ आर यू, आर यू स्टडीइंग? Yes. व्हाट आर यू स्टडीइंग? I've completed my BBA and I'm looking for my MBA. So you are enjoying here in the museum? Okay, nice to meet you, Akshara. Stay blessed. Thank you.